सत श्री अकाल जी मैं हूँ साढ़ा किसान से लवप्रीत सिंह गेहूँ में सबसे ज़्यादा खतरनाक खर्चवर खात है वो है मडूसी हाँ दोस्तों मडूसी इतना ज़्यादा खतरनाक है ना जे तो हमारे गेहूँ की पैदावार भी कम करता है गेहूँ को गिरा भी देता है और इसके अलावा ये मरता भी नहीं है हमारे किसान भाई कहते हैं हमने बहुत ज़्यादा खर्चा कर लिया दो दो तीन तीन हम दवाएँ डाल देते हैं गेहूँ में ये मडूसी मारने के लिए लेकिन ये मरते ही नहीं है जे तो गेहूँ का मामा इतना अडियल है ना कितनी भी दवाएँ डाल दें इससे कुछ होता ही नहीं यार इसलिए अंत में हमने सनकोर डालना शुरू कर दिया सनकोर से कुछ फर्क पड़ता है हमें राहत मिलती है मडूसी से हमारे गेहूं की पैदावार अच्छी हो जाती है अगर सनकोर ना होती तो हम हमारी गेहूं भी ना होती लेकिन इस सनकोर के बिना भी एक ऐसी दवा के बारे में आपको बताने जा रहा हूं जिसका रिजल्ट शानदार है बहुत ज़्यादा बढ़िया है हाँ दोस्तों मैंने दो तीन सालों से इस दवाई का ट्रायल लगा रहा हूँ वक वक् एरिए में लगा रहा हूँ और रिजल्ट मुझे सौ में से सौ प्रतिशत ही मिल रहे हैं इस दवा का नाम है पायरॉक्सा सल्फोन साठ प्रतिशत हाँ दोस्तों ये टेक्निकल नेम है हर कंपनी का आता है जो भी कंपनी आपको अच्छी लगती है उसका ले लेना है प्रति एकड़ साठ एम डोज है पायरॉक्सा सल्फोन की और कम से कम दो सौ लीटर पानी लगाना है इससे कम पानी नहीं लगाना इससे ज़्यादा लग जाए तो बढ़िया हाँ दोस्तों मैं जैसे मैं यही दवा कर रहा हूँ तो मैं क्या कर रहा हूँ पहला पानी लगाने से पहले तीन दिन पहले यानी कि गेहूं में पहला पानी लगाने से बहत्तर घंटे पहले पायरऑक्सो सर्फोर्न साठ एम एल ली और 200 सौ पानी प्रति एकड़ के हिसाब से लगा रहा हूँ और स्प्रे कर रहा हूँ इससे क्या होगा जैसे ही पहला पानी लगी है जो दवा एक्टिव होगी और उसके बाद जैसे ही हमारा कि बत्तर आई आता जाएगा ये मडूसी बिल्कुल खत्म होती जाएगी याद रहे दोस्तों अगर आप अपनी आप गेहूं में पहली सिंचाई बीस दिन के या इक्कीस दिन के बीच करते हो जितनी ज़्यादा कम समय में आप पहली सिंचाई करते हो उतना ज़्यादा बढ़िया रिजल्ट इस वैसे तो दोस्तों ये थोड़ी सी बड़ी गेहूं पर भी काम करता है लेकिन ये काम करता है पहला पानी लगाने से बाद में जन के पानी लगाने के बाद ही काम करना शुरू करता है इसलिए दोस्तों अगर जितना जल्दी पहली सच्चाई हो जाए हमारे गेहूं में उतना ज़्यादा बढ़िया रिजल्ट हमें मिलेगा वैसे दोस्तों ये बिजाई के समय भी स्प्रे हो सकती है इसकी हाँ दोस्तों जैसे ही हमने गेहूं की बिजाई की बिजाई के 48 घंटों के बीच में इस दवा का पायरॉक्सा सल्फोन का हम छिड़काव कर सकते हैं लेकिन याद रहे दोस्तों ये काम गेहूँ में जब पहली सच्चाई करते हैं बीस इक्कीस दिनों अट्ठारह दिनों में जल्दी सिंचाई करते हैं तो ये काम पहला पानी लगाने के बाद शुरू करती है और जैसे जैसे हमारी ज़मीन सफेद होती जाती है वैसे वैसे ये मडूसी को खत्म करने लगती है इतना ज़्यादा बढ़िया रिजल्ट है इस दवाई का याद रहे दोस्तों जहाँ पर पराली होगी ना वहाँ पर ये दवा काम नहीं करेगी आज की वीडियो में इतना ही अब इजाजत धन्यवाद